अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं शाइस्ता बातें। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हम आपके लिए एक शानदार और ज़बरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। इस वीडियो में हम आपको प्रेगनेंसी में नज़ले ज़ुकाम और गले की खराश दूर करने के लिए 3 आसान घरेलू टोटके बता रहे हैं। ये वीडियो बहुत ख़ास है, शुरू से आखिर तक पूरी देखिएगा। नंबर 1, 2 अदद लीमू का जूस निकाल के इसमें 1 टेबलस्पून शहद मिलाएं और थोड़ा सा नमक मिलाएं। इन सब को मिलाकर एक शीशे की बोतल में डालें और इसे सादे पानी से भर दें। इस पानी को सारे दिन में थोड़ा थोड़ा पीना है। इससे आपका गला ठीक हो जाएगा और मुंह की कड़वाहट भी दूर होगी। नंबर 2, 1 गिलास उबले हुए पानी में 1 टीस्पून काली मिर्च, 1 टीस्पून जीरा और 1 टीस्पून गुड़ मिलाकर पीने से गले को आराम मिलता है। ये अमल दिन में 2 बार करें। नंबर 3, 1 अदरक को बारीक काट लीजिए और इसमें 1 टीस्पून नमक शामिल कर दीजिए। इसे दिन भर में थोड़ा थोड़ा अच्छी तरह चबाकर खाएं। इस तरह आपके जिस्म से नज़ले की रतूबत भी निकल जाएगी और गले की खराश भी ठीक हो जाएगी और गले को आराम मिलेगा। एहतियाती तदाबीर: 8 घंटे की नींद पूरी करें और जिन्हें नज़ला ज़ुकाम नहीं है उनसे दूर रहें। इस मामूली से नज़ले ज़ुकाम से बच्चे पे कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो अपने डॉक्टर से राब्ता ज़रूर करें। व्यूअर्स, हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। हम इसी तरह की अच्छी वीडियो बनाते रहते हैं। अगर आपने शाइस्ता बातें को पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन अगर आप हमारे YouTube चैनल शाइस्ता बातें पे नए हैं तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन बआसानी मिले। हमारी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। शुक्रिया।